अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है और हर घर की एक अहम ज़रूरत जो कि है वॉशिंग मशीन। आज ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन फ्रंट लोड उसके बारे में बात की जाएगी, क्योंकि वॉशिंग मशीन के बगैर तो गुजारा नामुमकिन है। हर घर की जीनत हर घर में लाजमी होती है और इसका अगर सुकून मिल जाए, ऑटोमेटिक हो जाए, तो औरतों को बहुत सुकून मिल जाता है। ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन दो तरह की होती है, फ्रंट लोड और टॉप लोड। टॉप लोड वॉशिंग मशीन में आप टॉप से लोड करते हैं कपड़ों को, और फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन में फ्रंट डोर से लोड किया जाता है। टॉप डोर में नॉर्मली रोटेशन जो है वो मोटर्स के थ्रू होती है और बड़ा स्पिन करना पड़ता है, मोटर को जान मारनी पड़ती है। जबकि फ्रंट लोड में बाय ग्रेविटी वो जब रोटेशन होती है तो ऊपर से लोड नीचे आता है, तो स्टेन रिमूवल में आसानी होती है। इसलिए दुनिया भर में फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन को पसंद किया जाता है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि दोनों में एजिटेशन किस में ज़्यादा होती है, और ड्राई भी दोनों में हो जाता है। फ्रंट लोड भी ड्राई में, ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन में ड्राई भी होता है, साथ साथ कि आपको बिल्कुल ऐसे ड्राई हो जाता है कि आप उसको 5 मिनट बाद 10 मिनट बाद इस्त्री कर सकते हैं, प्रेस कर सकते हैं। जस्ट आपको 5-10 मिनट के लिए कंडीशनिंग करने के लिए रखना होता है, बाकी आपको वॉश भी करती है, लोड भी करती है। तो चलते देखते हैं कि हमारे पास जो वॉशिंग मशीन घर पे है वो कौन सी है। डॉलेंस की फ्रंट लोड वॉशिंग मशीन मेरे पास घर पे है। मैं आज से तकरीबन 2 से 2.5 साल पहले लेकर आया था और बहुत ही सुकून वाली वॉशिंग मशीन है, बहुत सुकून से काम करती है। 1400 RPM है, 8 किलो वजन, 8 किलो, यानी कि अगर आप फैब्रिक वगैरह जो भी इसमें करना चाहें वॉश, उसके लिए आपको 8 किलो वेट करके या 8 किलो अंदाज़ा आपको हो जाएगा। इसमें फीचर्स बहुत ज़्यादा होते हैं। कपड़ों के लिए अगर आप हैंड वॉश रखना चाहते हैं, जो प्रोग्राम आप रखना चाहते हैं, कॉटन के लिए, कॉटन इको के लिए आप छोटा प्रोग्राम रखना चाहते हैं, शॉर्ट, आपके कपड़े ज़्यादा गंदे नहीं है, शॉर्ट प्रोग्राम रखना चाहते हैं 40 मिनट का, 28 मिनट्स का, और आपने डेडिकेट करना है पम्प के लिए, एम्ब्रॉयडरी वाले कपड़े हैं, फैब्रिक है, कुछ भी, जीन्स है, शर्ट है, डार्क स्टैन है, स्पोर्ट्स है, हर तरह से। अंदर एक टब बिल्कुल स्टेनलेस स्टील का टब है जिसमें जंग नहीं लगता, बिल्कुल फर्स्ट क्लास एक इसकी जो है वो ज्योमेट्री बनी हुई है, बहुत ज़बरदस्त तरीके से ये काम करता है। मतलब आपको कोई इसमें डाउट नहीं होता कि यार ये ख़राब हो जाएगा या जंग हो जाएगा, इसमें कोई क्लॉटिंग हो जाएगी, कुछ भी नहीं होता। बिल्कुल फर्स्ट क्लास किस्म का बना हुआ है। 2-2.5 साल से देखें आप, ऐसा लग रहा है बिल्कुल ब्रांड न्यू है। तो ये मेड इन टर्की है और आप मॉडल देख रहे हैं DWF840S इन्वर्टर बेस, 10 एम्पेयर का है, चल जाता है नॉर्मल वोल्टेज के ऊपर। इन्वर्टर है, 10 ईयर मोटर वारंटी है इसकी, और ये बहुत ही पायदार है। जब से मैंने लिया है बहुत ही ज़्यादा सुकून हो गया। ये प्रिकॉशंस भी साथ मेंशन की हुई हैं कि भाई आप कपड़े ऐसे बाहर ना होने चाहिए, गेट प्रॉपर्ली बंद हो। ये इसका एक स्मॉल ड्रेन होता है कि अगर आपकी कोई चीज़ें, कोई बटन वगैरह टूट जाए, कोई कपड़े वपड़े, पानी वानी कोई जो ज़्यादा ड्रेन नहीं हो पाता, वो यहाँ होता है। और आपको इसको 2 हफ्ते बाद, 3 हफ्ते के बाद यहाँ से इसको सिर्फ ओपन करके आपने हाथ से हो जाएगा आराम से, उसको थोड़ा सा पानी निकलता है वो ड्रेन कर सकते हैं और देख सकते हैं कोई चीज़ फंसी हुई तो नहीं है। कोई चीज़ अगर फंसी हो तो आप हाथ से निकाल सकते हैं। फ़िल्टर है एक तरह का, और जब कुछ नहीं है तो इसको वापस लगा देते हैं। तो ये आपको 2 से 3 हफ्ते के बाद इसको प्रिकॉशनली वॉश कर लेना चाहिए, यहाँ से खोल लेना चाहिए, ताकि कोई चीज़ यहाँ पे कोई जमा ना हो, काफ़ी अरसे से पड़ी ना रह जाए। और इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ कि इसको ऑन कैसे करना है, ऑफ़ कैसे करना है, चलाना कैसे है, पूरा ऑपरेशन आपको इसका दिखाता हूँ। और फिर इसकी साइड की बॉडी दिखाता हूँ कि देखें साइड की बॉडी किस तरह से खूबसूरत, एक बहुत अच्छी ज़बरदस्त कॉम्पैक्ट वॉशिंग मशीन लगती है। कोई मेड इन टर्की है, लोकल ब्रांड भी नहीं है। डॉलेंस, ये पीछे देख रहे हैं 3 तरह के पाइप हैं, एक ड्रेन का है, एक बिजली का है और एक आपकी पानी की सप्लाई का है। कुछ भी ज़्यादा नहीं है हैवी, ऐसा नहीं है कि कोई बिल्कुल प्लास पाना, कोई हैवी मशीनरी चाहिए हो। हाथ से इसको रोटेट करके खोल सकते हैं। ये पानी का कनेक्शन है, यहाँ से पानी इंसर्ट होता है। जो आप फ्रेश वाटर करते हैं वो आप नलके से डायरेक्ट कनेक्ट कर दें और इसको डायरेक्ट यहाँ कनेक्ट कर दें, वहाँ से पानी खोल के रखें। जब आप मशीन ऑन करेंगे तभी पानी आएगा, आपको ऑफ़ करने की ज़रूरत नहीं कि कहीं से ऑफ़ करना पड़े। आप पानी की लाइन डायरेक्ट कर देंगे किसी पाइप से लगाकर। मैंने बेसन से लगा के रखी हुई है, बेसन के नीचे से एक पाइप से मैंने डायरेक्ट कनेक्ट किया हुआ है इसको। पानी आता रहता है, लेकिन जब मशीन चलेगी तभी पानी लेगा, अदरवाइज़ ये मशीन नहीं लेगा। इसमें बड़ा अच्छा खूबसूरत सिस्टम होता है, NRV वॉल लगे होते हैं कि नॉन रिटर्न वॉल होते हैं। और फिर दूसरा पाइप जो है मैंने डायरेक्ट जो है वो बेसन के नीचे से डायरेक्ट ड्रेन का दिया हुआ है। तो ये करीब ही रखी हुई थी बाहर, तो मुझे ज़्यादा परेशानी नहीं होती। जहाँ पे आपको ड्रेन सिस्टम और पानी का सिस्टम साथ साथ करीब करीब हो, वहाँ आप रख सकते हैं। इसको किचन में भी रख सकते हैं, और अगर वॉशरूम थोड़ा सा बड़ा है, 10x10, 8x8 का वॉशरूम हो फिट का, तो फिर आप इसमें आप वॉशरूम में भी रख सकते हैं कि वॉशिंग वहाँ पे भी हो सकती है। चलें आइए इसको ऑन करते हैं वॉशिंग मशीन को, और आपको बताते हैं कि इसके फंक्शंस क्या हैं, कैसे काम करते हैं, और एक दफ़ा इसका डिस्प्ले भी तो दिखाएं आपको कि चलती कैसे है। आपने जब बटन ऑन किया तो यहाँ पे कुछ भी नहीं होगा, और आपको इसका ऑन के बटन, ऑन एंड ऑफ के बटन को अगर आप सिंगल दबाएंगे तो ऑन नहीं होगा, 3 सेकंड तक दबा के रखना है, फिर ये ऑन होगा। मैंने सिंगल दबाया, कुछ भी इसमें असर नहीं हुआ। आप इसको 3 सेकंड तक दबा के रखें, 2 से 3 सेकंड, तो ये फिर इसकी डिस्प्ले आ जाएगा आपको स्क्रीन के ऊपर।
अब डिस्प्ले आने के बाद मैं आपको करीब से दिखाता हूँ कि ये क्या है इसमें। अब देखें नीचे स्पिन आ रहा है, यानी कि 800 स्पिन, ये आरपीएम है इसके, कितनी रोटेशन पे घुमाएगा। अब आपने प्रोग्राम सेलेक्ट करना है रोटेशन के साथ। देखें डेडिकेशन के ऊपर है, लाइट वोलन पे आ गई, मिक्स पे आ गई, मिनी पे आ गई, सिंथेटिक, कॉटन इको पे, कॉटन पे, हैंडी वॉश, हाइजीन प्लस, शर्ट्स, स्टेन, डार्क वॉश, इस तरह से घुमा के आपको जो वॉश करनी हो। अगर आपके कपड़े ज़्यादा गंदे नहीं है तो आप मिनी 14 के ऊपर आप इसको रखें। 30 डिग्री टेम्परेचर है, ये प्रोग्राम ऑलरेडी फीड है इसके अंदर के 600 आरपीएम पे। अब आप इसको टच करके डिफरेंट कर सकते हैं। आप बोले नहीं यार मुझे ज़्यादा इरिटेशन चाहिए, मुझे ज़्यादा रोटेशन चाहिए, मतलब तेज़ी से वॉश हो, रोटेशन ज़्यादा हो, टेम्परेचर मुझे गर्म पानी से धोना है, ठंडे पानी से धोना है, 20 डिग्री और 30 डिग्री, 40 डिग्री, जितना भी आप रखना चाहें। आरपीएम जितना रखें, जितना तेज़ रखेंगे मशीन उतनी तेज़ी से घूमेगी, आपको हैवीली रोटेट करेगी कपड़ों को। ये प्री वॉश है। आपने अगर ये नाइट मोड में आपने डालना है, इसको प्रेस करके 3 सेकंड तक रखेंगे तो ये फिर डार्क मोड में चले जाएगा। प्री वॉश करना है आपने, पहले से कपड़े कुछ वॉश करने के बाद फिर उसके बाद वॉश करना है। रिंस एक्स्ट्रा करना है तो आपको करना पड़ेगा। नीचे जितने भी कमेंट्स चाहिए, जितने भी लॉक वॉकर बने हैं, 3 सेकंड तक अगर आप दबा के रखेंगे तो ये लॉक भी लग जाएगा। ये देखें दूसरी जो लाइन बनी हुई है ना नाइट मोड के नीचे, रिंस के नीचे, इसका मतलब है कि आप ये अगर सिंगल प्रेस करेंगे तो ऊपर वाली कमांड होगी, अगर 3 सेकंड तक प्रेस करके रखेंगे तो फिर दूसरी वाली कमांड होगी। ये दूसरा इसका जहाँ पे आप डिटर्जेंट वगैरह, लिक्विड वगैरह, नील वगैरह डाल के रख सकते हैं। पहले डिटर्जेंट डाल के रख दें, मशीन ऑटोमेटिक डिटर्जेंट ले लेती है, पानी के साथ वॉश कर लेती है, और फिर बीच में आपको लगता है कि बीच में आप नील भी डाल सकते हैं अगर आपने को नील देना है, या कोई सॉफ्टनर डालना है, कोई खुशबू के लिए आप अगर कोई सॉफ्टन या सॉफ्टलाइन वगैरह कोई भी यूज़ कर सकते हैं, कोई ब्रांड हो आपके जहन में। आपने फ्रंट पे कपड़े जो भी आपने अपने हिसाब से 8 केजी 6-8 केजी जो भी हो आपने इसमें इंसर्ट करने के बाद आपने ये प्रोग्राम जब आपने सेलेक्ट कर लिया तो आपने कुछ भी नहीं करना, बहुत ही ईजी है दोस्तों। आपने स्टार्ट का बटन प्रेस करना है, सिर्फ स्टार्ट का बटन प्रेस करते ही आपके सामने देखें बार शुरू हो जाएगी जिस पे ये आपको प्रोसेस बताना शुरू कर देगा कि जी भाई लॉक कर दिया स्क्रीन को और अब ये स्क्रीन पे काम हो गया। और फिर ये वॉशिंग का पूरा साइकिल चलता है। कंप्लीट होने के बाद आप इसको खोल के निकाल के देख सकते हैं। बिल्कुल ड्राई कपड़े होते हैं, ऐसे हल्के हल्के गीले होते हैं, ऐसे नहीं होते कि जैसे निचोड़ना पड़े, मतलब उसमें से पानी नहीं निकल सकता, सवाल ही पैदा नहीं होता। आप सिर्फ उसको 15 मिनट के लिए आप कंडीशनिंग के लिए रखते हैं। मैंने एक कंडीशनिंग के लिए एक इन हाउस रखने के लिए एक ट्रे टाइप की है, वो मैं आपको दिखाता हूँ नेक्स्ट वीडियो में कि वो किस तरह की ट्रे है। उसके ऊपर मैं कपड़े रख के इसको सुखाने के लिए रख देता हूँ, 5-10 मिनट में सूख जाते हैं। दूसरी चीज़ जो मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको बताऊँगा कि प्राइस कितनी है, कहाँ से मिलेगी, कैसे मिलेगी। आपने सिर्फ गूगल पे जाके सर्च करना है dawlance.pk। देखें जो चीज़ जिस कंपनी की है उस कंपनी से उठाई जाए तो ज़्यादा वाइबल भी होती है और ज़्यादा रिलायबल भी होती है। आपने सिर्फ Dawlance वॉशिंग मशीन लिखना है। Dawlance वॉशिंग मशीन लिखने के बाद Dawlance की वेबसाइट खुल जाएगी, dawlance.pk की। आपने dawlance.pk की वेबसाइट पर क्लिक करना है। आपने Dawlance जो होम है .pk वाला, उसको आपने क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद वो आपको ऑप्शन देगा कि आपने क्या लेना है, फ्रिज लेना है, डिफ्रीज़र लेना है, या लॉन्ड्री का कोई आइटम लेना है। तो हमने जो कि वॉशिंग मशीन लॉन्ड्री का प्रोडक्ट है तो लॉन्ड्री पे आपने क्लिक कर दिया। लॉन्ड्री पे क्लिक करने के बाद वो आपसे पूछेगा कि आपने टॉप लोड लेनी है, फ्रंट लोड लेनी है, नॉर्मल लेनी है, ऑटोमेटिक लेनी है, कौन सी वॉशिंग मशीन लेनी है। तो आपने अपनी वॉशिंग मशीन को चूज़ करना है कि जी मुझे फ्रंट लोड लेनी है। फ्रंट लोड के बाद आप उसकी जो प्रोडक्ट है उसके ऊपर क्लिक करेंगे, प्रोडक्ट रिव्यू के ऊपर क्लिक करेंगे तो वो आपको प्रोडक्ट के बारे में मालूमात दे देगा कि फ्रंट लोड के अंदर कौन कौन से आइटम, कौन कौन से मॉडल मौजूद हैं। अब देखिए आपके सामने सारे मॉडल आ गए फ्रंट लोड में कि फ्रंट लोड में कौन कौन से मॉडल हैं। इनकी प्राइस भी आ गई 77,700, 75,600, और ये DWF है, स्टीम ड्रायर है, मतलब हमारी वाली जो है वो DWF 820W वाली भी है, 83,000 है। तो 840S है मेरे ख्याल है हमारी, 8 kg की, 10 kg की भी होती हैं। तो आपने यहाँ से आपने रिव्यू भी देख लेना है। आप क्विक रिव्यू में जाएंगे, क्लिक करेंगे तो आपको रिव्यू भी आ जाएगा कि DWF 8400S इन्वर्टर 91,000 की है। आपने अगर परचेज़ करनी हो तो आप यहाँ से भी परचेज़ कर सकते हैं ऑनलाइन क्रेडिट कार्ड के थ्रू। 8 kg वॉशिंग कैपेसिटी है, 10 साल की वारंटी है टू मेक्स लॉन्ड्री डे ओल्ड न्यूज़ अबाउट डे ओल्ड न्यूज़। तो ये मतलब लॉन्ड्री के लिए बेहतरीन वॉशिंग मशीन जो कि 8 kg की कैपेसिटी है, 10 साल की मोटर वारंटी है, इन्वर्टर टेक्नोलॉजी है, 99% जर्म्स को मारती है। एम्ब्रॉयडरी जो आपके वोवन होते हैं, कपड़े होते हैं उनको, उनकी फ्रेंडली है। दूसरे मॉडल को रिव्यू देखते हैं। ये 1,16,000 का है, हाइजीन वॉश है, प्लस ड्राइंग है, 5 kg ड्राइंग कैपेसिटी भी है, ये फुल्ली ड्राई भी कर सकता है, 10 ईयर इन्वर्टर वारंटी भी है। तो बहुत ही ज़बरदस्त ये Dawlance की वॉशिंग मशीन मुझे पसंद आई। कैसी लगी आपको वीडियो दोस्तों, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा मुझे। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियो का आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे।
मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम। पाकिस्तान जिंदाबाद।